ऑप्टिकल से हमारे पास इंटेक्स का ये होम थिएटर रिपेयर होने के लिए है, जिसमें प्रॉब्लम है लो साउंड की। ठीक है, इसके वफर में तो आवाज़ ही नहीं आ रही है हमारे इसके स्पीकर में दोस्तों, और थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है। ठीक है, वो भी हमारे राइट वाले में आ रही है, लेफ्ट वाले में नहीं आ रही है। तो देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। इसका मॉडल नंबर आपको दिखाना चाहता हूँ मैं। ठीक है, इसका मॉडल नंबर है IT4.1 XV301 FMUB। ठीक है, ये मॉडल नंबर है इसका। ठीक है, चलिए रिपेयर करते हैं। आपको एक दोस्तों चिमटी ले लेनी है। चिमटी लेने के बाद यहाँ से सॉन्ग को पहले प्ले कर लेना है। यहाँ से आपको ऑडियो लेफ्ट पे दोस्तों यहाँ पे लगा लेना है, लगा के इसको यहाँ से ऐसे। ठीक है, 5 नंबर पिन से 6 नंबर पिन पे आपको ऐसे टच करके देखना है। यहाँ पर लगाने पर आपका साउंड बढ़ना चाहिए। इसलिए मैं लगा रहा हूँ। मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे, मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे, है तेरे यार बतेरे मेरे भी कम नहीं, मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे। इसका मतलब दोस्तों हमारे ये जो वॉल्यूम है वो ख़राब हो चुका है, जिसके वजह से दोस्तों ये 6 पिन का वॉल्यूम हमारा ख़राब हो चुका है, जो कि हमारा मेन वॉल्यूम बोल सकते हैं हम दोस्तों। ये मेन वॉल्यूम, ठीक है, ये हमारा ख़राब हो चुका है, जिसके वजह से इसमें लो साउंड आ रही है। ठीक है, ये भी चेंज करेंगे। यहाँ पे हमारा जो ये फ्रंट कार्ड लगा हुआ है ब्लूटूथ वाला, इसको भी निकाल के U50 वाला हम डालेंगे। ठीक है, U30 तक इसकी वॉल्यूम है, तो हम निकाल के इसके अंदर U50 डालेंगे। ठीक है, इससे हमारी ऑडियो थोड़ी बढ़ जाएगी। ठीक है, डाल दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने साउंड को प्ले कर दिया। यहाँ से हमारा साउंड आ चुका है। ठीक है, और यहाँ से मैं बंद भी कम भी कर रहा हूँ तो ऐसे कम भी हो रहा है, और यहाँ से मैं ज़्यादा भी कर रहा हूँ तो ज़्यादा भी चल रहा है। ठीक है, ओके चल रहा है वॉल्यूम। वही मॉडल है इंटेक्स का। थी नहीं